खांस कैसे खांस रही थी, खांस खांसी जरा खांस इधर देखे, खांस तेरी फोटो चिपकाऊंगा ही। खांस बच्चे, खांस नहीं आ रही हो, बंद चॉकलेट पाते ही। क्या बोलते हैं इसे, अटेंशन सीटिंग कप, एक महीने पहले भी अटेंशन सीटिंग कप। तब आपने तब ऐसे कराया था उसमें, तब भी आया नहीं था। अभी भी कुछ कम चांस है आने का। क्या बोल रहे हैं?